अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्लास वन, क्या हाल है आपका? ठीक है। आज हम पढ़ेंगे छींक का जवाब। एक बंदा छींक मारता है, उसने क्या कहना है? अल्हम्दुलिल्लाह। उसने क्या कहना है? अब छींक जिसने मारी है वो तो अल्हम्दुलिल्लाह बोलेगा, और जो सुनने वाला है वो क्या पढ़ेगा? यरहमुकल्लाह। क्या पढ़ेगा? यरहमुकल्लाह। अब तीसरी दफा जिसने छींक लगाई है वो पढ़ेगा यहदीकुमुल्लाह। यहदीकुमुल्लाह। जिसने छींक मारी है अल्हम्दुलिल्लाह, जो छींक सुन रहा है यरहमुकल्लाह, और जिसने दोबारा छींक लगाई है वो पढ़ेगा यहदीकुमुल्लाह।